देखो एक बंदर, वो ऊपर बैठा है। मैं बहुत बड़े जंगल में हूँ, बस और भी लकड़ियों से घर बना रहा हूँ। बहुत काम है, लेकिन मुझे पूरा करना होगा। घने जंगल के बीच में एक साइड आग जल रही है और मैं बस की लकड़ी से घर बनाया। सब्सक्राइब, लाइक